أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العلي العظيم. میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں بھائیوں اور میری قابل قدر گھروں میں سننے والی مور بہنوں، سورۃ حج کی تفسیر بروز ہفتے کو ہر دو ہفتے کے بعد بیان کی جاتی ہے۔ آج کے اس نشست کے اندر ابھی میں نے اس سورت کی بالکل ایک آخری اور طویل آیت تلاوت کی ہے جس پر اس سورت کا اختتام ہوتا ہے، یعنی یہ سورت اس آیت پر ختم ہوتی ہے اور اس کے بعد دوسری سورت سورت مؤمنون شروع ہوتی ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر ایک مضمون اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا کہ وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ۔ اس پر میں نے گزشتہ سابقہ درس کے اندر کچھ باتیں بیان کی تھی، اس کی میں نے تفسیر اور اہل تفسیر نے جو اس پر کچھ لکھا ہے اس کو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا۔ آج کی اس مجلس میں میں نے اس کا جو دوسرا مضمون ہے وہ بیان کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ وَاجْتَبَاكُمْ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس اللہ نے اے امت محمدیہ دوسری امتوں سے تم کو ممتاز بنایا ہے۔ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ، اور تمہارے اوپر دین کے معاملے میں کوئی سختی اور کوئی تنگی نہیں رکھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اولاد اسماعیل علیہ السلام کے اندر مجھے منتخب فرمایا ہے، اللہ نے مجھے چنا ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے میرے لیے ساتھی منتخب کیے ہیں، یعنی صحابہ کرام۔ معلوم کیا ہوا کہ یہ صحابہ کرام کی جو جماعت ہے یہ اللہ تبارک و تعالی کی منتخب کردہ جماعت ہے، اس جماعت کو اللہ نے منتخب کیا۔ جو بھی اللہ تبارک و تعالی کی منتخب جماعت پر انگلی اٹھائے اور وہ ان کی نکتہ چینیاں نکالے اور ان پر کوئی کلام کرے اور ان کو اپنی تنقید کا نشانہ بنائے تو پھر سمجھ لیں کہ اس نے اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ جنگ اور اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ اس نے لڑائی مول لی ہے۔ وہ اس لیے کہ پوری روئے زمین کے اوپر انبیاء کے بعد صحابہ کرام سے کوئی بھی زیادہ برگزیدہ نہیں ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالی کا فیصلہ ہے، اور اللہ کا فیصلہ اٹل ہوتا ہے،
हदीस कुदसी में कि मन आद अली वलीन फ़कद आदंत हु बिल हर्ब, जिसने मेरे किसी वली के साथ, अल्लाह फरमाते हैं, दुश्मनी मोड़ ली और जिसने मेरे किसी वली के साथ, मेरे दोस्त के साथ दुश्मनी रखी, तो फ़कद आदंत हु बिल हर्ब, मैं उसको ऐलान जंग करता हूँ। अब मुझे बताएं, अल्लाह तबारक व तआला जिसके साथ ऐलान जंग करें तो क्या वो बच सकता है? सहाबा इकराम से कोई बड़ा वली नहीं हो सकता, ये जहन में रखें। दुनिया का सबसे बड़ा वली और अदना से अदना सहाबी अगर कोई हो तो वो दुनिया का सबसे बड़ा वली उस अदना सहाबी का मुकाबला नहीं कर सकता। और सहाबी भी कैसा, कि ऐसा सहाबी कि जिसने सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत की, आप पर ईमान लाया और उसको एक सजदा करने का मौका ना मिला, वो सहाबी जिसको एक सजदा करने का भी मौका ना मिला और वो अल्लाह को प्यारा हो गया ईमान की हालत में, वो दुनिया के सबसे बड़े वली से भी मर्तबे में, रुतबे में ऊंचा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि उसने, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको मुंतहब किया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे मुंतहब किया और मेरे लिए अल्लाह ने साथी मुंतहब किए हैं। और फिर उन साथियों के अंदर, यानी सहाबा इकराम के अंदर, कुछ ऐसे हैं कि जिनके साथ मेरा ससुराली रिश्ता है, यानी उनकी बेटियां मेरे निकाह के अंदर हैं, और बास को अल्लाह तबारक व तआला ने मेरा मददगार बनाया है। यानी सहाबा इकराम ने, यानी हर सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मददगार था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत के लिए वो अपनी जान देने के लिए भी तैयार था। और दूसरी हदीस में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनू कनाना, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में बनू कनाना को अल्लाह तबारक व तआला ने मुंतखब किया, उसको चुना, और बनू कनाना के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कुरैश को चुना, कुरैश को मुंतखब किया, और कुरैश के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बनू हाशिम को मुंतखब किया, और बनू हाशिम से अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे मुंतखब किया। तो ये जो उम्मत है, यानी उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो उम्मत है कि सारी की सारी उम्मतें, जितनी भी उम्मतें मा कबल की, यानी उम्म सबका जो पहले उम्मतें गुजर चुकी हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को, यानी आकाए पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को, इस आखिरी उम्मत को मुमताज़ उम्मत बनाया है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को आखिरी नबी अता फरमाया कि जिसके ऊपर नबूवत ख़त्म हो जाती है, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि तुम एक मुमताज़ उम्मत हो और अल्लाह तबारक व तआला ने दीन के मामले में तुम्हारे ऊपर कोई सख्ती और कोई मुशक्कत नहीं रखी है। क्या मतलब, माँ कबल की उम्मतों के ऊपर जो सख्तियाँ, जो मुशक्कतें डाली गई थी, वो इस उम्मत के अंदर नहीं हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के अंदर वो सहूलतें, और अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे ऐसे आसानी के दरवाजे खोल दिए हैं कि माँ उम्मत की, माँ कबल की उम्मतें वो उन सहूलतों से महरूम रही हैं, और अगर वो महरूम भी रही हैं तो क्यों, कि वो अपने ही गुनाहों की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उनके ऊपर बहुत सारी पाबंदियाँ डाल दी थी। हत्ता कि ये वो उम्मत है कि कोई ऐसा गुनाह नहीं कि जिसकी तोबा न हो, लेकिन माँ कबल की उम्मतों में ये भी हुआ है कि उन्होंने कुछ ऐसे गुनाह किए कि वो तोबा से भी कबूल नहीं हुए। अल्लाह का हुक्म होता था कि तुम में से एक बाज वो जिन्होंने गुनाह नहीं किए हैं वो उनको कत्ल कर दें जिन्होंने गुनाह किए हैं, लेकिन ये वो उम्मत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के लिए कोई ना कोई माफ़ी का दरवाज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने खोल दिया है। अल्लाह तबारक व तआला ने माफ़ी का दरवाज़ा इस उम्मत के लिए खोल दिया है, और अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे आपके लिए क़यामत तक के लिए, यानी अल्लाह ने तौबा का दरवाज़ा हमारे लिए खोल दिया है। कितना से कितना बड़ा गुनाह क्यों ना हो, अगर कोई इखलास के साथ, खलूस नीयत के साथ अल्लाह की तरफ रजू करे, अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगे, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी मफ़रत का ऐलान फरमा देते हैं। फरिश्तों के अंदर ऐलान हो जाता है, मेरे इस बंदे ने मुझसे खलूस के साथ, इखलास के साथ माफ़ी मांगी है और तौबा की है, ये मेरी तरफ रुजू हो गया है, इसने मेरी तरफ रुजू कर लिया है, माफ़ी मांग लिया अपने गुनाह की, मैंने इसको माफ़ कर दिया, मैंने उसको बख्श दिया है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को पर वो आसानियाँ की हैं कि आप सोच भी नहीं सकते,
आप देखिए कि अगर कपड़े के ऊपर गंदगी पड़ जाए तो उसको धो ले 3 मरतबा तो वो साफ हो जाता है। लेकिन माँ कबल की उम्मतों में ये होता था कि अगर कपड़े के ऊपर गंदगी लग जाए तो क्या हुक्म था, उस कपड़े को उस हिस्से को काट डालो। आप मुझे बताएं कि एक कपड़े के ऊपर अगर गंदगी लग जाए और आस्तीन के ऊपर भी लग जाए, अगर ये हुक्म होता कि उसको काट डालो तो फिर वो कपड़ा कितना बदनुमा हो जाता है। तो माँ कबल की उम्मतों के लिए हुक्म था कि अगर कपड़े के किसी हिस्से के ऊपर कोई गंदगी लग जाए धोने से वो पाक नहीं होगा, उस हिस्से को काट डालो। लेकिन कुर्बान जाए आकाए पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपके बसबब हमें वो सहूलतें मिली जो माँ कबल की उम्मतों को नहीं मिली थी कि कपड़े के ऊपर गंदगी लग जाए उसको 3 बार धो लो वो पाक हो जाएगा, वो साफ हो जाएगा। सफर के अंदर आप चले जाएं और आपने 48 मील का सफर किया, आपके लिए रोजा छोड़ने की आपको इजाजत है, नमाज 4 रकात 2 रकात हो जाती है। ये सहूलतें माँ कबल की उम्मतों के अंदर नहीं थी। अगर आप सफर के अंदर हैं, मस्जिद में नहीं पहुंच सकते, आप जिस किसी भी पाक जगह पर खड़े होकर नमाज पढ़ लें, आपकी नमाज हो जाएगी। लेकिन माँ कबल की उम्मतों के लिए हुक्म क्या था कि तुम्हारी नमाज सवाई इबादत गाह की और कहीं भी कबूल नहीं होगी। उनको अगर इबादत करनी होती थी, नमाज पढ़नी होती थी, तो वो अपनी इबादत गाह के अंदर आकर नमाज पढ़ते थे और कहीं वो नमाज नहीं पढ़ सकते थे। लेकिन ये इस उम्मत मुस्लिमा का ये खास इनाम है इसके लिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जहां भी आपने फरमाया जुइलत लिल अर्द मस्जिद मतहूरा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस पूरी जमीन को मेरे लिए मस्जिद बना दिया है और पाकी की जगह बना दिया है। यानी क्या मतलब कि अगर आपके पास पानी नहीं है या ऐसा मर्ज लग गया है कि पानी आपके लिए नुकसानदेह है, उसकी जगह के ऊपर आप तयम्मुम कर सकते हैं। यह सहूलत माँ कबल की किसी उम्मत के लिए नहीं थी। अगर यह सहूलत अल्लाह ने दी है तो इस उम्मत को दी है कि सफर की हालत के अंदर आप 2 रकात पढ़ सकते हैं, और अगर आप बीमार हैं तो आपके ऊपर रोजा जो है उस रमजान का रोजा, किसी आप मर्ज के अंदर मुबतला हैं रोजा नहीं रख सकते, उसकी ताकत नहीं रख सकते, आपको हुक्म है कि इस रमजान में रोजा मत रखो, जब तुम ठीक हो जाओगे उसकी तुम कजा कर लेना। माँ कबल की उम्मतों के अंदर यह हुक्म नहीं था। आप अगर बीमार हैं, खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते हैं, आपके लिए हुक्म आप बैठ कर नमाज पढ़े। लेकिन आप इतने बीमार हैं कि बैठ कर भी नमाज नहीं पढ़ सकते, आपके लिए हुक्म आप लेट कर इशारे से नमाज पढ़ें। माँ कबल की उम्मतों के लिए ये सहूलतें नहीं थे। अल्लाह तबारक व तआला ने ये सारी की सारी सहूलतें इस उम्मत के लिए खोली हैं। आप अगर मजबूरी की हालत के अंदर, मजबूरी की हाल आए ऐसी जगह के ऊपर हैं, खाने के लिए कोई चीज़ आपके लिए नहीं आपको मिल रही, कोई चीज़ खाने के लिए मुयस्सर नहीं, आपकी जान खतरे के अंदर है, खनजीर का गोश्त हुक्म ये है कि जान बचाने के लिए और कोई चीज़ नहीं मिल रही खाने के लिए, खंजीर का गोश्त इतना खा लो कि तुम्हारी जान बच जाए, या फिर आप ऐसी जगह के ऊपर हैं पानी आपको पीने के लिए नहीं मिल रहा, आपकी जान खतरे के अंदर है, किसी ने आकर शराब पेश कर दिया, इतना पी लो कि आपकी जान बच सके। ये सहूलतें अगर मिली हैं तो इस उम्मत को मिली हैं, और किसके सबब मिली हैं, आकाए पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमें ये सारी की सारी सहूलतें मिली हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि ओ उम्मत मुहम्मदिया, अल्लाह ने तुम्हें मुमताज उम्मत बनाया है और अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए सहूलत के दरवाजे खोल दिए हैं। और देखिए पहले भी मैंने बयान किया था कि माँ कबल की उम्मतों में क्या होता था, अगर कोई गुनाह करता था सुबह जब उठता था तो उसके दरवाजे को लिखा होता था कि फलाने रात को यह गुनाह किया है। लेकिन कुर्बान जाए आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के ऊपर कि आपके सदके हमें वो सहूलतें मिली हैं कि इंसान सोच नहीं सकता कि इस उम्मत का शख्स, अगर इस उम्मत का कोई फर्द अगर कोई गुनाह कर ले तो अल्लाह तबारक व तआला उसके ऊपर पर्दापोशी करते हैं, उसके ऊपर पर्दा डाल देते हैं। लेकिन अगर देखिए इस हद तक कि अगर कोई गुनाह करके अपने उस गुनाह को जाकर लोगों के अंदर बयान करना शुरू कर दे, अपने साथियों के, अपने हलके के अंदर, अपने सर्कल के अंदर जाकर अपने दोस्तों को बताए रात को मैंने ये गुनाह किया था। आज के हमारे नौजवान यही तो कुछ करते हैं, जब कोई गुनाह कर लेते हैं बड़े फख्र के साथ उसको बयान करते हैं अपने साथियों के अंदर, मैंने ऐसा गुनाह किया था, बल्कि उसको वीडियो बना लेते हैं और फिर अपने साथियों को दिखाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तबारक व तआला हर एक की मगफरत करते हैं, लेकिन मुजाहिर की मगफरत नहीं होती है। सहाबा इकराम ने पूछा अल्लाह के पैगंबर मुजाहिर कौन है, आपने फरमाया मुजाहिर वो है जो रात के अंधेरों में गुनाह करे, अल्लाह उसके गुनाह पर पर्दा डाले, लेकिन वो जब सुबह उठता है अल्लाह के उस पर्दे को चाक कर डालता है, लोगों को बयान करना शुरू कर देता है। अल्लाह को गैरत आती है, मेरे बंदे तूने गुनाह किया, मैंने पर्दा डाला, मैंने तेरे गुनाह को छुपाया,
तूने अपने उस गुनाह को चाक किया, उसको तूने लोगों के सामने बयान किया, जा मैं तेरी मफरत नहीं करता। इसलिए चाहिए ये कि जबकि गुनाह हो जाए उसको जुबान के ऊपर ना लाइए, अल्लाह के सामने रोए, अल्लाह तबारक व तआला के सामने इल्तिजा करें, अल्लाह से माफ़ी मांगे, अल्लाह माफ़ कर देंगे। लेकिन दूसरों के सामने उसको बयान करते ना फिरें कि मैंने ये गुनाह किया था। यानी आज के इस दौर के अंदर गुनाह को बयान करना लोग फ़ख्र समझते हैं कि मैंने ये गलती की थी, अल्लाह तबारक व तआला माफ़ नहीं फरमाते। तो माँ कबल की उम्मतों में क्या होता था, कोई गुनाह कर ले उसके दरवाजे के ऊपर लिख दिया जाता था इसने रात को यह गुनाह किया है। इस उम्मत का कोई फर्द अगर गलती से गुनाह कर ले तो उसके गुनाह के ऊपर पर्दा डाला जाता है कि जल्दी तौबा कर ले, अल्लाह तेरी तौबा को माफ़ कर, कबूल कर लेंगे, तेरे गुनाह को माफ़ कर देंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए सहूलतें पैदा की हैं, लेकिन अगर बदकिस्मती है मेरे और आपके लिए इतनी सहूलतों के बावजूद भी अगर हम अल्लाह की तरफ रजू ना करें और उसके अहकाम की तामील ना करें तो फिर हमसे बड़ा कोई बदबख्त नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आप सबको उसके दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और जब हमारे जाने का इस दुनिया से वक्त आए तो अल्लाह हम सबको ईमान के साथ इस दुनिया से ले जाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।